हेलो दोस्तों, आज हमारे पास अरमान भाई आए थे देवली से। इन्होंने अभी गाड़ी उठाई है नई स्विफ्ट। इसमें हमने सारा एसेसरीज का काम किया है। सीट कवर लगा है हमने इसके अंदर। वेनिस में 5 साल की वारंटी वाले स्पॉइलर लगाया, रेन वाइजर लगाया, सारी चीजें लगाई। भाई से जानते भाई को हमारा काम कैसा लगा। तो अरमान भाई, आपको हमारा काम कैसा लगा भाई? अच्छा काम किया आपने जी, पूरा काम सही किया, बिल्कुल बहुत अच्छे। और बार बार सभी लोग आए यहाँ पे जी। इनकी दुकान पे और अच्छा बेनिफिट मिलता है यहाँ पे। रेट वगैरह कैसे? बिल्कुल बहुत अच्छा रेट मिला है ना? क्वालिटी वगैरह, काम में क्वालिटी है, क्वालिटी भी है। और आपकी वीडियो देख के ही हम यहाँ पे आए थे जी। बहुत अच्छा लगा हमें। काम और भी आएंगे और जी जी जी, करकरों को भी भिजाएंगे आप। ठीक है साहब, बहुत बहुत शुक्रिया।